हेलो नमस्कार दोस्तों। मैं अमित गोस्वामी आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ। रेलवे की परीक्षाएं 2024 के अंदर होने वाली है, जिसमें आपका असिस्टेंट लोको पायलट, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स आरपीएफ, एनटीपीसी, ग्रुप डी, टेक्नीशियन, ये सारी जो परीक्षाएं आपके 2024 में होगी, उस चीज़ को देखते हुए रेलवे की जो पिछली परीक्षाएं अब तक हो चुकी है उनमें जो क्वेश्चन रिपीट हुए हैं, यानी कि आपकी पिछले 10 से 15 सालों की जो परीक्षाएं यहाँ पर मैंने ली है, चाहे वो कोई भी हो, आरपीएफ का हो, असिस्टेंट लोको पायलट का हो, एनटीपीसी हो, ग्रुप डी हो, इनमें जो प्रश्न रिपीट हुए हैं 2 बार, 3 बार, 10 बार, वो यहाँ पर हम कवर करेंगे। ये इसका पहला पार्ट रहेगा। ठीक है, लगभग लगभग 10 से 12 मिनट या इससे कम की वीडियोज़ में रखूँगा, छोटी छोटी वीडियो रखूँगा। आपको कमेंट करके बताना है कि कैसी लगी। सारे क्वेश्चन बिल्कुल सेलेक्टिव है और 2024 में आपकी जो परीक्षा होगी या इन फ्यूचर आगे कभी भी होगी, ये प्रश्न आपके एग्ज़ाम में ज़रूर पूछे जाएंगे। तो इन्हें तो आपको अच्छे से रट करके जाना है। बाकी कोई अगर आपको डाउट है, कोई क्वेरी अगर आपकी है स्पेशली असिस्टेंट लोको पायलट को लेकर, वो आप पूछ सकते हैं, क्योंकि फ़िलहाल मैं रेलवे के अंदर असिस्टेंट लोको पद के पद पर कार्यरत हूँ। स्टार्ट करते हैं। भारत के संसद द्वारा पर्यावरण अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया था? 1986, 1986। भारत के किन दो शहरों के बीच पहले ये वंदे भारत ट्रेन चलाई गई है? ठीक है, ये यहाँ पर आप इसको थोड़ा सा करेक्शन कर सकते हो। ये शहर है और ये है वंदे भारत। तो वंदे भारत चलाई गई थी, जो पहली ट्रेन चलाई गई थी वो थी नई दिल्ली और वाराणसी जंक्शन के बीच। कौन सा दर्रा श्रीनगर और लेह को जोड़ता है? जोजिला दर्रा। गोबी का मरुस्थल किस महाद्वीप में स्थित है? एशिया महाद्वीप में स्थित है ये गोबी का मरुस्थल। दुनिया का सबसे बड़ा जो मरुस्थल है वो है सहारा का मरुस्थल। एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा मरुस्थल गोबी का मरुस्थल और भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है थार का मरुस्थल। कंप्यूटर के किस भाग को उसका मस्तिष्क कहा जाता है? सीपीयू। इसरो ने किस वर्ष में मार्स ऑर्बिटर मिशन की शुरुआत की थी? 2013 में। राज तरंगिणी नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? कल्हण। चित्रकला के पट्टचित्र शैली किस राज्य की सबसे पुरानी और लोकप्रिय शैली है? तो ये है उड़ीसा। किस सिख गुरु ने खालसा पंथ की स्थापना की थी? तो श्री गुरु गोविंद सिंह जी ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। सेरीकल्चर शब्द किस से संबंधित है? तो रेशम की खेती को बोला जाता है सेरीकल्चर। एक विटिकल्चर बोलते हैं अंगूर की खेती को। सहजीवी संबंध को दर्शाने वाला एक उदाहरण, तो जो ये काई है ये एक सहजीवी प्रकार का एक उदाहरण है। प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो आत्माराम पांडुरंग ये थे प्रार्थना समाज के संस्थापक। लोकसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? 552। पानीपत का दूसरा युद्ध अकबर और हेमू के बीच किस वर्ष हुआ था? 1556 ईस्वी में। बाबर ने ये बाबर मुगल वंश से संबंधित है आपका ये अकबर। और बाबर के 4 युद्ध फेमस है, चारों के चारों ही जीते थे बाबर ने। और पहला युद्ध था उसका पानीपत का पहला युद्ध 1526। कुडनकुलम नाभिकीय विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। कौन भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति थे? तो डॉक्टर श्री नीलम संजीव रेड्डी भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति बने थे। दक्षिण अमेरिका के कौन से 2 देश स्थल रुद्ध है? एक तो है पराग्वे और एक है बोलीविया। यानी कि ये चारों तरफ से जो है किसी न किसी देश से अपना ये इनकी सीमा टच है, यानी कि इनका संबंध किसी भी सागर से नहीं है। भारत में केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? शिमला में। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? सबसे ज़्यादा बार ये रिपीट प्रश्न आपका होता है द हैग, नीदरलैंड।
स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, ये किसने कहा था? बाल गंगाधर तिलक। किस भारतीय राज्य के मुख्य भूमि की तट रेखा सबसे लंबी है? तो गुजरात की है। सबरीमाला मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो सबरीमाला जो मंदिर है वो केरल राज्य में स्थित है। ग्लोबल क्लाइमेट चेंज अलायंस किसका कार्यक्रम है? तो ये यूरोपीय संघ का एक कार्यक्रम है। जापान के मुद्रा को किस नाम से जाना जाता है? येन। भारत की संविधान सभा का विचार पहली बार किसने दिया था? तो ये विचार जो दिया गया था M.N. राय के द्वारा दिया गया था। पृथ्वी का वह क्षेत्र जहाँ जीवन मौजूद है उसे क्या कहा जाता है? जैव मंडल। भारत की संविधान सभा का विचार पहली बार, ये आपका हो गया है। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना का पहला प्रयास किसने किया था? दादा भाई नौरोजी। इसको भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन भी कहा जाता है। किस नियम के अनुसार स्थिर तापमान पर गैस का आयतन दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यानी कि उल्टा होता है? तो ये है बॉयल का नियम। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? न्यूयॉर्क के अंदर। जन शिक्षण संस्थान का संचालन किसके संरक्षण में होता है? कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के। टैक्सोनॉमी का जनक किसको कहा जाता है? तो जो ये कार्ल लिनियस है इसको टैक्सोनॉमी या फिर हिंदी में वर्गीकरण का पिता कहा जाता है। इसने 2 नाम पद्धति विकसित की थी आपका जीव जंतुओं के नामकरण की, और एक आपका 5 जगत वर्गीकरण है वो दिया था विटकर ने। शिव कुमार शर्मा कौन सा प्रसिद्ध यंत्र बजाते थे? तो ये एक प्रसिद्ध संतूर वादक थे। तो आज की वीडियो को मैं यहीं समाप्त करूँगा। कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको इस तरह की और भी वीडियो चाहिए या किसी एक अलग स्पेसिफिक टॉपिक पर चाहिए, तो वो भी आपको मिलेगी। रेलवे के एग्ज़ाम हम यहाँ पर कवर करेंगे, आपके आ चुके हैं। ठीक है।